सबसे पहले ये इंस्टाग्राम की वीडियो देखो, फिर इसका फनी कमेंट्स पढ़ेंगे। लेट्स गो। पंछी बनूं उड़ती फिरूं मस्त गगन में, आज मैं आजाद हूँ दुनिया के चमन में। तो चलिए शुरू करते हैं। स्क्रॉल करते करते पापा के पारा के देश में आ गई। अरे भाई ये पंछी नहीं पच्छा है। सही बात है। दुनिया का 8वां अजूबा है ये तो। सही पकड़े हैं।